हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो आज है हमारा डेली व्लॉगिंग का डे 7, मतलब व्लॉगिंग का जो चैलेंज लिया था ना। आज की व्लॉग डलते के साथ वो चैलेंज हो जाएगा कंप्लीट। लेकिन उसके बाद भी हमारी व्लॉगिंग रुकेगी नहीं, व्लॉग आपके पास कंटिन्यू आते रहेगी। मैंने आपको बताया था पिछली व्लॉग में कि आज की व्लॉग जो है ना वो स्पेशल होने वाले, तो मैं आपको बताता हूँ उसके अंदर स्पेशल क्या होगा। तो आज की व्लॉग में है ना, मैं कुछ बोलूंगा ही नहीं, ना इनमें से किसी से कुछ भी करवाऊंगा, ना कोई सीन हुआ। जो होगा सब नेचुरल आपको शो करने की कोशिश करूंगा ब्लॉग के अंदर कि ये सब लोग आपस में क्या बात करते हैं, कैसे मस्ती करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, नहीं करते। सब नेचुरल, मतलब नॉइस सुनूंगा, ओनली फॉर नॉइस सुनूंगा आज की ब्लॉग में। तो आप बने रहना, देखना कि कैसी ब्लॉग आ रही है आज की। और डे 7 भी अब हमारा स्टार्ट हो चुका है ब्लॉगिंग का। आज हम जा रहे हैं, ये सब बंदे जो अनिस और आलिम आए थे वो हट गए। बाकी जो डे 1 से आ रहे थे ना, वो आज सारे बंदे आए हैं डे 1 वाले। तो चलो मिलते हैं पार्क के अंदर। अंकुश मारे 10 रन है, ब्लॉग बना रही 10 रन मारे हमको। बेइज्जती मत कराइए अंकुश। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। तू मेरे से प्यार करती है या नहीं करती, ये बता दे तू बस। नहीं, मैं तेरे से लास्ट बार पूछ रहा हूँ, तेरा मेरे से प्यार है या नहीं? वीरू भाई अपना काम किस लिए सीख रहा है? शोल्डिंग कराएगा, शोल्डिंग करेगा फिर। पानी पीता पड़ा है। आपको 50 दिखा तो देखो, 50 काला टीका मैं तुझको नाक में लिया नाक में। इससे क्या होता है? आप जो कर रहे हो उससे क्या होता है? कुछ नहीं कर रहा। हाँ ले कैश ले पापा की। मेरा नाम अनिल बुद्धा। तैयारी भी कर लो। एक बार 2 बार गीला कर दे यार तुम।
दिखा मैं बॉल मारूंगा दिखा दिखा ये पूछ जा रहा वो तेरी अंकुश कुत्ते तू चल कर पहले तू कर लेगा पूरा नीचे जा नहीं मार पाऊंगा। अबे मार लग जाए बात को आने का यार शादी ऐसे मत करेगा लग जाती है यार मैंने तो नहीं लगती एक बार इसे मार के देखो बना वीडियो तो मैं उसकी गिरवा रहे मतलब वो पागल है ए जा इधर आराम से मतलब मेरे को पिटवा रहे हो यार चार बोल तूने फेंका ही नहीं मैं तो वीडियो बना रहा हूँ फेंक पटकी दे पटकी मार दो व्लॉगर आ चुके हैं पार्क में बांगली ओ एक बार दे देता तो चलता एक बार धोखा खा चुका हूँ दोबारा नहीं खाऊंगा तुम टेढ़ा लेना इसे भी कौन सी टेढ़ा करवा दे कुमार वाली भी क्या करेगा बोलो जुबान के इधर भुगते जो आ रहा है भाई इधर भी आ उनको पता हम बचपन से हरा भाई डर लग रहा है बहुत तेज हिल गया साथ ही गिर जाता है रात में करना है लग रही है ताली बजाओ।